aspects. Myself Dharna, I am your maths teacher of class 5. And today we will discuss about numbers and numeration. Chapter 1st. Numbers and numeration. What is number? Number are mathematical representation that can be used to measure and count. Number, just from count bhi kar sakte hain or measure bhi kar sakte hain. Number odd, even, prime, all are numbers, okay? All mathematical operations are based on numbers, okay? The next is Indian, place, value system. And international place value system. Today we will discuss about Indian place value system and international place value system. Okay, then what is Indian place value system? In this system, there are 9 periods. In this system there are 9 places grouped into 4 periods. 9 places grouped into 4 periods. Periods and places. Once, thousand, lakh, crore. Okay. Then once mein kya kya aa jayega? Once, tens, hundred. Then thousand mein kya aayega? Thousand, 10,000. And lakh mein? Lakh, 10 lakh. Then crore mein crore and 10 crore. Four period kaun kaun se? Once, thousand, lakh, crore. And places kaun se hote hamare? Once, tens, hundred, thousand, 10,000, lakh, 10 lakh, crore, 10 crore. ठीक है? Then international place value. International place value में हम करते हैं international place value में. In this system, there are 9 place group into 3 periods. उसमें था 4 और इसमें 3. कैसे करेंगे? Once, thousand, million. Once, thousand, million. Once भी आएगा. Once, tens, hundred. Then thousand, 10,000. And hundred, thousand. उसमें था thousand, 10,000. इसमें है thousand, 10,000, 100,000, million, 10 million, 100 million. Okay, what is the difference? Indian place value में क्या था? 4 periods. International में है 3 periods. Indian place value में क्या हमने लिखा था? Once, tens, hundred, thousand, 10,000, lakh, 10 lakh, crore and 10 crore. But इसमें क्या आ गया? Millions में बात हो रही है. Once, tens, hundred, thousand, 10,000, 100,000, million, 10 million, 100 million. ठीक है? अब हम example लेते हैं. For example, इसको हमें करना है राइट इन वर्ड्स. ठीक है, इन इंडियन प्लेस वैल्यू सिस्टम. पहले हम इसको इंडियन प्लेस वैल्यू सिस्टम में चेंज करते हैं.
ठीक है। तो फर्स्टली हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, टेन थाउजेंड, लैक, टेन लैक। अब इस स्टेटमेंट को हम लिखेंगे, इसके नीचे लिखेंगे, ठीक है, पीछे से स्टार्ट करेंगे, फोर, थ्री, सेवन, एट, थ्री, टू। तो अब इसको हम वर्ड्स में करते हैं, राइटिंग वर्ड्स, देखिए टू, टू किसके है नीचे, लैक, टू लैक। आगे है 38, 38 क्या है, थाउजेंड, क्या लिखेंगे, 38,000। ठीक है, क्या रहेगा, सेवन, 34, सेवन हंड्रेड लिखेंगे हम, सेवन हंड्रेड, ठीक है, 34। क्लियर है, क्या बना, 2,38,000, 38,734, ठीक है। अब इसी स्टेटमेंट को हम इंटरनेशनल में चेंज करते हैं, तो देखते हैं क्या आएगा। देखिए 2,38,734, तो फर्स्टली हम क्या लिखेंगे, वही वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, टेन थाउजेंड, हंड्रेड थाउजेंड, मिलियन, ठीक है। अब इसके नीचे लिखेंगे स्टेटमेंट, पीछे से स्टार्ट करेंगे, फोर, थ्री, सेवन, एट, थ्री, टू, ठीक है। अब इसको वर्ड्स में लिखते हैं, कैसे लिखेंगे वर्ड्स में, देखिए इन वर्ड्स में लिखेंगे हम इसको, इंटरनेशनल प्लेस वैल्यू सिस्टम में कैसे लिखेंगे, टू किसके नीचे है, हंड्रेड थाउजेंड, क्या लिखेंगे, टू हंड्रेड, टू हंड्रेड। आगे क्या है, 38, 38, 38,000, थाउजेंड है ना, ठीक है, 700, 734, ठीक है। देखिए क्या फर्क आया इसमें, इसमें इंडियन प्लेस वैल्यू सिस्टम में लैक था, तो हमारा क्या पड़ा था, 2,38,734, बट इसमें क्या है, इंटरनेशनल प्लेस वैल्यू, इंटरनेशनल में क्या होता है, अब देखो 200,238,734, फर्क है ना, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है, देन नेक्स्ट टॉपिक है हमारा फेस वैल्यू, व्हाट इज फेस वैल्यू, हम करेंगे and place value. What is face value and what is place value? इसमें हम difference बताएंगे. Face value क्या होती है? Face value, what is face value? Face value of a digit is the digit itself. Digit itself means, for example, ठीक है, हम पूछेंगे व्हाट इज द फेस वैल्यू ऑफ सेल,
वैल्यू क्या है, ठीक है, सेवन। क्या फेस वैल्यू है, फेस वैल्यू ऑफ सेवन इज सेवन, ठीक है, डिजिट इटसेल्फ वही नंबर। अगर हमें पूछा जाए व्हाट इज द फेस वैल्यू ऑफ थ्री, देन थ्री, ठीक है, टू टू। फेस वैल्यू क्या होती है, डिजिट इटसेल्फ, जो फेस वैल्यू, जैसे फेस वैल्यू ऑफ सेवन इज सेवन, थ्री इज थ्री। एंड व्हाट इज प्लेस वैल्यू, प्लेस वैल्यू नाइन इन टू नाइन फोर थ्री, इसे बता दी होगी, ठीक है। अब हम कैसे करेंगे, सबसे पहले अपनी गाड़ी में वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड टेन थाउजेंड लैक जितना आ जाए, अब इसे लिख लीजिए फाइव फोर थ्री फोर नाइन टू। हमें किसकी बता रही है, नाइन की प्लेस वैल्यू, नाइन, ठीक है। क्या करेंगे, नाइन की प्लेस वैल्यू निकालनी है, नाइन मल्टीप्लाई देखेंगे पीछे की डिजिट है, वन टू थ्री फोर, वन टू थ्री फोर, क्या आ गया नाइनटी थाउजेंड, ओके। क्या होगा, ये हमारी प्लेस वैल्यू। नेक्स्ट एक और एग्जांपल देख लीजिए, प्लेस वैल्यू ऑफ सिक्स इन थ्री टू फोर फाइव सिक्स जीरो। तो सबसे वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड टेन थाउजेंड लैक, देन वी राइट द स्टेटमेंट जीरो सिक्स फाइव फोर टू थ्री। इसकी निकालनी प्लेस वैल्यू सिक्स, देखिए सिक्स सिक्स मल्टीप्लाई वन, कितने डिजिट है पीछे, वन जीरो लगाया वन सिक्सटी, ठीक है, देन प्लेस वैल्यू ऑफ सिक्स कितनी आ गई सिक्सटी, ओके।